ये है फिर विजन 3। इसमें आपको ये फीचर देखने को मिलता है 1.97 डिस्प्ले, काउंट है 7 days बैटरी, 2 फीचर्स और भी बहुत कुछ। कस्टमाइजेबल वॉच फेसेस देखने को मिलता है आपको इसमें, नॉइस के हेल्थ सूट्स देखने को मिलता है आपको इसमें, सेफ्टी फीचर्स वगैरह, 100+ स्पोर्ट्स मोड, ऑटो स्पोर्ट डिटेक्शन फीचर देखने को मिलता है, वेदर अपडेट, स्टॉक अपडेट, कैलकुलेटर्स, IP68 वाटर स्टे वॉच, 7 days की बैटरी लाइफ, 2 days बैटरी विद कॉलिंग, नॉइस फिट ऐप का सपोर्ट है इसमें। ये 4 वेरिएंट में आती है, ये से चारों वेरिएंट है।